तो आज मैं डिस्कस करूंगी साउंड के बारे में कि अपने को साउंड कौन से लोकेशन पे अपने को सुनाई देता है। ओके, तो फर्स्ट है राइट सेकेंड इंटरकोस्टल रीजन में, जो कि राइट अपर एक्सटर्नल बॉर्डर पे होता है। देन सेकेंड है पल्मोनरी वॉल्व, लेफ्ट सेकेंड इंटरकोस्टल रीजन में होता है, लेफ्ट अपर एक्सटर्नल बॉर्डर पे होता है पल्मोनरी वॉल्व का जो साउंड सुनाई देता है। अर्ब पॉइंट अपना ये होता है कि अर्ब पॉइंट में जो सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस है और फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस के बीच में सुनाई देता है, वो भी डीप इंस्पायरेशन की आवाज़ जब होगी तभी ये सुनाई देगा। ओके, लेफ्ट थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस एंड लेफ्ट एक्सटर्नल, सेकेंड एंड फोर्थ स्पेस बिटवीन द साउंड प्रेजेंट इन डीप इंस्पायरेशन। ओके, देन ट्राइकस्पिड वॉल्व, जो ये ट्राइकस्पिड वॉल्व होता है वो लेफ्ट फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस लोअर लेफ्ट एक्सटर्नल बॉर्डर, बाकी ये तीन अपर साइड में सुनाई दे रहे थे। जो फोर्थ और फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस पे जो साउंड सुनाई देगा वो अपने को लोअर साइड में सुनाई देगा। ओके, तो ट्राइकस्पिड वॉल्व का साउंड है जो लेफ्ट फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस एंड लोअर लेफ्ट एक्सटर्नल बॉर्डर पे सुनाई देगा। एंड मिट्रल वॉल्व का है जो लेफ्ट फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस लेफ्ट मिड क्लेविकुलर। तो अपन इस डायग्राम के जरिए समझते हैं कि जो एरोटिक वॉल्व का जो साउंड है वो सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस पे अपने को सुनाई दे रहा था, एंड जो पल्मोनरी वॉल का है वो पल्मोनरी वॉल का अपने को सेकेंड, ये है अपना लेफ्ट साइड और ये है राइट साइड। तो राइट साइड में ये आ गया अपने का एरोटिक हो गया, ये हो गया पल्मोनरी सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस। ये है अपना अर्ब पॉइंट का साउंड इधर सुनाई देगा। जैसे कि मैंने बताया था कि सेकेंड और फोर्थ के बीच में जो सुनाई देगा वो सुनाई देता है इधर। ओके, एंड ये हो गया अपना ट्राइकस्पिड, यहाँ पे सुनाई देगा ट्राइकस्पिड का साउंड। ओके, देन ये फिफ्थ होता है, जो फिफ्थ होता है वो मिड क्लेविकुलर लाइन से एकदम स्ट्रेट में सुनाई देगा, यहाँ पे सुनाई देता है मिट्रल साउंड। ओके, तो ये आज का टॉपिक हुआ अपना ख़त्म। थैंक यू।